फिर से छोड़ो। बताइए क्या परेशानी थी आपको? जी कमर में दर्द था 3-4 साल से। बंगाल से आया हूँ, बस अभी फिट हूँ पूरा। कहाँ से आए आप लोग? बंगाल से। पश्चिम बंगाल से। जी अभी ठीक है ना? हाँ। कितने साल से दिक्कत थी आपको? कम से कम 4-5 साल से। 4-5 साल से आपको जी दिक्कत थी, अभी आप ठीक है? अब तो ठीक है।